जय जगन्नाथ सांग मैंने आज भिडियोटी आपण मानक पई केवल এই ভিডিওরে আপন মানে জানি পারিবে কাশ যদি হোউথিবা আপন মানে কাশরু কেমিতি মুক্তি পাইবে শুখিলা কাশ হও বা কফ वाला কাশ হও সেতর কেমিতি আরাম মিলিব আপন মানে মো ঝিওর বহুত জোরে কাশ হোউতিলা কাশি কাশি তাকু জ্वर भी পড়ে আসতুলা আর জ্वर হেকি কাশরে কফ भी পড়ুতিলা মু তাকু কো উপায়ে ভাল করছি ভাবিলি আপন মানকু সেই উপায়টা শেয়ার কৰি নেবি কফ वाला কাশরু মুক্তি পাইবে পাই আপন মানকু ফার্স্ট অদা রসর দরকার পড়িব অদা রস আপন মানে অদাকু ছেচিকি अदा रस बाहर करने मुझे गोटे इंच रु टिके बड़ अदा नहीं ताको भल भाव परिष्कार कर कुटिकी तार रसटा बाहर करार अच्छे आपन को ये देखो मुझे अदा को भल से कुटी नौची जमीक तार रस सबतक बाहर को भल भाव छेची सारा पर एमती चिपुड़ी रस को कलेक्ट करार अच्छे आपन को जदि आपण घर 6 मास बा वर्ष करू छुआ कम अच्छा ताले अदा रस को आपण माने सूता कपड़ा चिपुड़ी कलेक्ट करेंगे जदि खदड़ांश पलि छोट छुआ मैंने वर्ष का 6 मास कम छुआ मैंने बांती करती से लगे आपण मैंने कपड़ा कलेक्ट करेंगे जदि बड़ पिला अच्छा हाथ में चिपुड़ी कलेक्ट करे अदा रस को कलेक्ट कर सारा पर आपण मैंने अदा रसर क्वांटिटी देखिकी महू आपण मानक ऐड करार अच्छे जदि देसी महू तो मिलूँ आहरी भल कथा जदि न मिलूँ ताहले किणा महू आपण मैंने यूज करें छोट छुआ जमीक वर्षे 6 मास कम पिलांई आपण मैंने गोटे चामच अदा रस हेले गोटे चामच महू नेबे ताठू अधिक टिके महू नेले भी चलिबो किंतु वर्षकर बड़ पिला हेले अधिक आपण मैंने अदा रस नेबे और महू कम नेले भी चलिबो वयस्क लोकन पई भी से समान अदा रस अधिक नेबे और महू गोटे चामच नेले 2-3 चामच अदा रस को गोटे चामच महू आपण मैंने नहीं पारिबे महू और अदा रस को भल भाव मिसई नेबे और मिसई सारा पर ताको आपण माने पी नेबे पी सारा पर देखिबे आपण मानको गोटे थर कि भी आराम मिल जाई पारे नहले 2-3 थर आको यूज कला पर आपण मानको आराम मिलिबो जेमिति आपण माने रस को पीबे आपण को गला क्लियर हे जिवो छाती पेन होउथिले छाती पेन भी कम हे जिवो आ छाती रे जो कफ जमी थिबो से भी धीरे धीरे क्लियर हो जिवो आउ आपण मानकु बहुत आराम लागिवो छोट छुआ हुअंतु अबा बड़ मनीष हुअंतु यह ठंडा वाला काश होइते छोट छुआ और वयस्क लोक मानकु शीत दिन रे खास करके बहुत जोर ठंडा हो जाए अत्यधिक ठंडा हो गले आपण मानक छाती रे कफ जमी काश होइथाय काश होइकी आपण को ज्वर भी होता है यही उपचार को आपण माने थरे ट्राई करंतु एमिति गोटे थरकर आपण मान को बहुत आराम मिलिबो जदि भी गोटे थरकर आराम न मिलुछ आपण माने 2-3 थर ट्राई करि परिबे किछि असुविधा नाही एबे जानिबा सुखिला काश होतले आपण माने ताकू केमिति भल करिवे जदि अत्यधिक सुखिला काश होई कि लागुच आपण को तंटी छेंडी गला परिका गला फुली गला परिका बेले बेले अधिक काश होई कि टॉन्सिल फुली जाए या इन्फेक्शन हो जाए काशी काशी आपण माने थकी गलेनी आपण मान को लागुच गला और आपण मान को ठीक हे पारुनी तेबे आपण माने सेकंड उपायटा निहाते थोर ट्राई करंतु देखिबा आपण को गला क्लियर हे जिवो आपण को काश भी धीरे धीरे भल हो जिवो सेकंड उपायटी हैला आपण मान को हलदी गुंडर व्यवहार करार अच्छे आउ किछि भी दरकार पड़बनी आपण मानक जदि देसी हलदी गुंड मिल जाउछि तो ताले भल कथा जदि भी देसी हलदी गुंड न मिलुछि आपण माने ए किणा हलदी गुंड यूज कर परिबे हलदी गुंड आपण मानक चिमुटाए हलदी गुंड नबार अछि चिमुटाए हलदी गुंड नै कि आपण मानक कळर जाकी धरिबे कलर जमी आम ठंडा काश हेले बेले बेले अदा जाके से भाया एका बेले हलदी गुंड को ढुकी देबेनी किंबा चुचमी देबेनी ताको आपण माने साइड रे जाकी रखिबे ता रसटा धीरे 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 आपण को तंटी भीतर को जिबार अछि सेही भली भाव रे आपण माने जाकी रखिबे धीरे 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 ता रसटा आपण को तंटी के जाकी तंटीटा क्लियर करबो यार लाळ जते बेले आपण को गळा को जिवो धीरे धीरे आपण को गळा क्लियर होबारे लागिवो हलदी रे एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी थाए एहा आपण को गला को ठीक करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे आपण माने हलदी को जेते समय पारिबे तंटी रे जाकी धरिबे
ଆଉ ଧୀरे ଧୀरे ଦେଖିବେ ଆପଣଙ୍କ ତଣ୍ଟିର ଆରାମ ମିଳୁଛି ଆଉ ଧୀରେ ଧୀରେ କାଶ ବି ଭଲ ହେଇଯାଉଛି। ଗୋଟେ ଥର ଏଇ ଉପାୟକୁ ଆପଣମାନେ ଟ୍ରାଏ କଲା ପରେ ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଲାଗୁଛି କି କାଶ କମୁନି, ଗଳା ଠିକ୍ ହଉନି, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଏହି ଉପାୟକୁ ଦିନକୁ 3-4 ଥର ଟ୍ରାଏ କରିପାରିବେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ହଳଦୀ ଆମେ ଯଦି ଦେଶୀ ହଳଦୀ ପାଉଛେ ତ ସେଇଟା ନ୍ୟାଚୁରାଲି ଆପଣମାନଙ୍କର ଦେହର କିଛି ବି ଖରାପ ହେବନି। ପକେଟ୍ ହଳଦୀ ବି ସେଥିରେ କିଛି ଖରାପ ନାହିଁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିକି ଭଲ କମ୍ପାନୀର ନେଇକି ୟୁଜ୍ କରିପାରିବେ। ଏମିତିରେ ଆକୁ ଗୋଟେ ଥର ଟ୍ରାଏ କଲା ପରେ ଦେଖିବେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଆରାମ ମିଳିବ ଆଉ କାଶ ବି ଭଲ ହେଇଯିବ। ତଥାପି ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କ ଅତ୍ୟଧିକ କାଶ ହେଉଛି, ଗୋଟେ ଥରକେ ଭଲ ହେଉନି, ତେବେ ଆପଣମାନେ ଆକୁ 3-4 ଥର ଟ୍ରାଏ କରିପାରିବେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ଆପଣମାନଙ୍କ ଦେହ ପାଇଁ ହଳଦୀ ଭଲ, କିଛି ବି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, କିଛି ବି ଖରାପ କରିବନି, କିଛି ସାଇଡ୍ ଇଫେକ୍ଟ ବି ନାହିଁ। ଆପଣମାନେ ନିଜ କାଶକୁ ଭଲ କରନ୍ତୁ, ତଣ୍ଟି କ୍ଲିଅର କରନ୍ତୁ। ଆଉ ହଳଦୀ ଖାଇଲେ ତ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ କୁର୍ମି ମରିବେ, ପେଟ ପାଇଁ ଦେହ ପାଇଁ ଭଲ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ଆପଣମାନେ ଅଲଗା ବେଳେ ବି ହଳଦୀ ଖାଇପାରିବେ, କଞ୍ଚା ହଳଦୀ ବେଳେବେଳେ ଜଣେ ଜଣେ ଖାଆନ୍ତି, ଦେହ ପାଇଁ ଏଇଟା ଭଲ। ଶୁଖିଲା କାଶ ଆଉ କଫ ବାଲା କାଶ ଭଲ ହେବା ପାଇଁ କି 2ଟି ଟିପ୍ସ ଆପଣମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କଲି। ଯଦି ଟିପ୍ସ ଗୁଡ଼ାକ ଭଲ ଲାଗିଥିବ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ସେୟାର କରିବେ, ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ପାଇଁ ଜମାରୁ ବି ଭୁଲିବେନି। ଆଜି ପାଇଁ ରହୁଛି, ବାଇ ବାଇ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।